दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी। अगर दोस्तों आपके स्मार्टफोन में साउंड से रिलेटेड, स्पीड से रिलेटेड इशू है कि आपके साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है, फ़ोन के अंदर म्यूज़िक की आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाता है, प्रॉब्लम कैसे सही करें, वो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। आज की ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल भी रहने वाली है, तो दोस्तों आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन के सेटिंग में जाना है और स्मार्टफोन के सेटिंग के अंदर सर्च बार में सर्च करना है साउंड। आपको सर्च बार में साउंड जैसे ही आप सर्च करेंगे, यहाँ आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स पर क्लिक करना है। साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपके पास कुछ इस टाइप के ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें दोस्तों लाउडनेस अगर आपने नॉर्मलाइजेशन कर रखा है कि नॉर्मल आए, तो इसको आपको बंद करके रखना है। और दूसरा काम क्या करना है, यहाँ आपको 30+ सेलेक्ट करके रखना है और ये कॉल एंड मीडिया दोनों के अंदर इस टाइप से काम करना चाहिए। अब आपको अपने फ़ोन में साउंड से रिलेटेड इश्यूज़ है, तो आपको 2 काम आपने ट्राई कर लिए हैं, लेकिन आपके फिर भी इस टाइप की जो प्रॉब्लम है, इस टाइप की जो इश्यूज़ है वो सॉर्ट आउट नहीं हो रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को एक बार फैक्ट्री रीसेट करना है या नॉर्मल सेटिंग्स को रीसेट करना है और ट्राई करना है, आपकी प्रॉब्लम नॉर्मली ठीक हो जाएगी। इस तरीके से आप अपने इन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। सो आई होप दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।